दोस्तों ट्रेन में दो इंजन क्यों लगाए जाते हैं और इन्हें एक साथ कैसे कंट्रोल किया जाता है, जानेंगे कुछ इंटरेस्टिंग। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। दोस्तों जब ट्रेन का भार ज्यादा हो या तीखी चढ़ाई हो तब दो इंजन को लगाया जाता है और मैक्सिमम 4 इंजन तक लगाए जा सकते हैं। लेकिन सवाल यह है कि इन दोनों इंजन को एक साथ कंट्रोल कैसे किया जाता है। ये जरूरी है दोनों इंजन में एक जैसा एक्सेलरेशन हो और एक में ब्रेक लगाया जाए तो दोनों का फोर्स एक जैसा हो। रेलवे में इसे मल्टी यूनिट ऑपरेशन कहते हैं। इसके लिए इंजन में दोनों तरफ कुछ ऐसे खांचे बने होते हैं और इसमें 27 पिन होते हैं, यानी 27 तरह के कंट्रोल किए जाते हैं, जैसे हॉर्न, लाइट, डायरेक्शन चेंज वगैरह वगैरह। इसके बाद कपलर को जोड़कर आगे वाले इंजन को लीड मोड पर रखा जाता है। अब जो भी आगे वाले इंजन में होगा वहीं अपने आप पीछे वाले इंजन में भी होगा। दोस्तों क्या इससे पहले तक ये बात आपको पता थी? कमेंट करके जरूर बताना और चैनल को